कमान में तैनात थे, वो भी प्रारंभिक बड़ी भूमिका निभाई और कई आतंकवादियों का सफाया किया, जिसके लिए आपको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सीआर से नवाजा गया। सन 2002 से 2004 के बीच आप जम्मू फ्रंटियर में येलो ग्रेडमैन के रूप में अपनी सेवाएं दी हैं। राजेंद्र पांडे महानिरीक्षक सन 2005 से 2007 के बीच चौथी वाहिनी जो जम्मू के डोडा जिले में आतंकवाद विरोधी अभियान में तैनात थी, वहां कई आतंकवादियों का सफाया किया, जिसके लिए पूरी बटालियन को गैलेंट्री मेडल से सम्मानित किया गया। सन 2009 से 2013 के बीच आप बल मुख्यालय में उप महानिरीक्षक रसद के रूप में पदस्थापित रहे, जहां कई महत्वपूर्ण सुधार आपने अपने बल के कार्मिकों के लिए किए। सन 2013 से 2016 के बीच कश्मीर फ्रंटियर के उप महानिरीक्षक ऑफ के रूप में आपने अति आतंकवाद के समय में पवित्र अमरनाथ सफल यात्राएं करवाई। आपने कई महत्वपूर्ण पोस्ट जैसे एसओएसपी सेकंड हायर कमांड मैनेजिंग एंड ट्रेनिंग फंक्शन एक्सेलराइजर जयपुर से प्रोग्राम ऑन इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्ट्रेटेजी मेन एंड IIM अहमदाबाद से MDP इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्ट्रेटेजी IIM अहमदाबाद से और इकोनॉमिक ऑफेंसिव एंड लीगल इश्यूज NMU बैंगलोर से किया। आपको पूरे सेवा काल के दौरान होम मिनिस्टर मेडल से 2 बार, राज्यपाल जम्मू एवं कश्मीर से अप्रिसिएशन, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से सीआर, 9 बार महानिदेशक प्रशंसा पत्र, पुलिस मेडल फॉर मेरिटोरियस सर्विस, 2 बार उप महानिदेशक प्रशंसा पत्र से भी सराहा गया। आप 29 जनवरी 2017 को SPC हजारीबाग के पहले महानिदेशक के रूप में प्रवेश किए हैं। तब से लेकर अब तक आपके विशाल अनुभव एवं कुशल मार्गदर्शन में SPC हजारीबाग नित नए आयामों की सेवा है। आपका स्वागत करते हुए हम आभारी हैं कि आपने दीक्षांत परेड में मुख्य अतिथि के रूप में आना स्वीकार किया, वो अपना बहुमूल्य समय हमें दिया। जय जवान। परेड का निरीक्षण करवाने के उपरांत परेड कमांडर सभी उड़े कदमों से अपने स्थान की ओर जाते हुए अब आप अपना ध्यान परेड ग्राउंड के बाएं सिरे ले जाएं। आपको राष्ट्रीय ध्वज रक्षक टोली राष्ट्रीय ध्वज के साथ दिखाई देगी।
अब शीघ्र ही राष्ट्रध्वज परेड में शामिल होगा। यहाँ पर उपस्थित सभी महानुभावों से अनुरोध कि वे राष्ट्रध्वज तिरंगे के सम्मान में अपने अपने स्थान पर सावधान मुद्रा में खड़े हो जाएं। वर्दी पहने अधिकारीगण एवं अधीनस्थ अधिकारी सैल्यूट करें। राष्ट्रीय ध्वज रक्षक पुलिस की निगरानी में आरक्षक रूपाराम, आरक्षक सुमन कंडोलना, आरक्षक सुशांत कुमार, आरक्षक आर्यन प्रधान और राष्ट्रध्वज लेकर आ रहे हैं कमांडर निरीक्षक कुमार धीरज। और अब होगी आज की परेड की अहम शपथ। अभी पवित्र राष्ट्रीय झंडे के नीचे भारतीय संविधान को साक्षी मानकर ये नवारक्षक पद की गरिमा बनाए रखने की शपथ लेंगे। नवारक्षकों को शपथ दिलवा रहे हैं इस परेड के चीफ ड्रिल इंस्ट्रक्टर निरीक्षक शंकर लाल मैरिया। मैं शपथ लेता हूं कि भारत के संविधान तथा कानून द्वारा स्थापित लोकतांत्रिक मूल्यों के प्रति पूर्ण निष्ठा एवं विश्वास का परिचय दूंगा। तदनुसार एक पुलिस अधिकारी के रूप में प्रदत्त कर्तव्यों एवं दायित्वों का निर्वहन करूंगा। मैं एक लोक सेवक की हैसियत से नागरिकों के प्रति सद्भाव एवं उनके जीवन व संपत्ति की सुरक्षा के प्रति समर्पित भाव से कार्य करूंगा। ईश्वर मेरी सहायता करे। आप सभी उपस्थित महानुभावों से एक बार फिर अनुरोध है कि जब राष्ट्रध्वज मैदान से प्रस्थान करें तो सम्मान में एक बार फिर सावधान
अधिकारीगण एवं अधीनस्थ अधिकारी के विरोध